गड़गड़ाहट जो है बादल का ना बहुत भयानक हो रहा है, डराने वाला है बिल्कुल। बारिश काफ़ी अब तेज़ हो रहा है, क्या गरज रहा है भाई, बहुत तेज़। बारिश जो है ना वो रुकने का नाम नहीं ले रहा। वो बिल्कुल मेरे कैंप तक आ गया है। मुझे अब सुरक्षित जगह में जाना चाहिए। खोल करके ऊपर ले जा रहा हूँ।